हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, बिहार एसएससी से संबंधित जो आपके प्रश्न रहते हैं कि टाइपिंग ऑन स्क्रीन होगा कि ऑफ स्क्रीन होगा, मतलब कि जो मैटर होता है वो स्क्रीन पर ही दिखेगा कि या फिर अलग से देना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये अगर आपके सवाल हैं तो इस सवाल का जवाब इस वीडियो के अंत तक आपको 100% मिल जाना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले हम बता दें कि बीपीएससी इस माह अंतिम हफ्ते में जारी करेगा रिजल्ट। आपको पता है 64वीं का 1465 पदों के लिए बहाली आई थी दोस्तों। 19 में उसका मेंस हुआ और इसका साक्षात्कार जो है 10 फरवरी को हो चुका था, लेकिन 43 अभ्यर्थियों का भी मेडिकल जांच होना था। और जैसे ही ये प्रक्रिया समाप्त होती है उसके बाद आपको जो है रिजल्ट इस महीने के अंतिम सप्ताह तक आने की पूर्ण संभावना है दोस्तों। ठीक है, अगला न्यूज़ क्या है दोस्तों, तो आगे हम दिखा देते हैं आपको। अगर बीएड में एडमिशन के लिए अगर आप इच्छुक हैं, बीएड करना चाहते हैं, तो उसका एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कल से स्टार्ट है। और दोस्तों 30 मई को जो है इसका एग्ज़ाम भी होने वाला है। 3 चरण में प्रक्रिया होगी। शुल्क भुगतान के बाद जेंडर, डोमिसाइल व कैटेगरी में सुधार नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो यही है दोस्तों, आप लोग इसको चाहें तो देख पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों आपके अपडेट की तरफ। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम वो वीडियो क्लिप दिखाते हैं कि किस तरह से कैंडिडेट लोग जो है अपना एग्ज़ाम देते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, जिस वर्ड को आप यहाँ पे कैंडिडेट लोग टाइप कर रहे हैं वो वर्ड हाईलाइटेड दिखता है और पूरा का पूरा एक बार में ख़त्म होता है। ऐसा नहीं कि आपको एक एक लेटर हाईलाइट करके दिखाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से आपको एग्जाम में होता है और इसी तरह से आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। हाँ हाँ खत्म हो गया। खाली है वहाँ, निगाह कहाँ बैठाइए ना। तो दोस्तों आपने वीडियो देख लिया और अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी प्रैक्टिस आप कहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे में बेल्ट्रॉन की हम अगर बात करें तो बेल्ट्रॉन के ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप जाइएगा तो वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइड किया गया है इंग्लिश टाइपिंग का और हिंदी टाइपिंग का, दोनों का आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप उसको ओपन करिएगा। ठीक है, ओपन करने के बाद आपको देख रहे हैं इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट मॉक लिंक और हिंदी टाइपिंग टेस्ट मॉक लिंक, ये 2 चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। तो आप किसी एक पर भी क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। जैसे ही आप बढ़िएगा दोस्तों, यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी रहेगा, इसको कुछ नहीं करना है, सिंपली इस पर साइन इन कर देना है। और साइन इन करने के बाद आपका इंटरफेस खुल के सामने आएगा दोस्तों। ठीक है, और यहाँ पे देखिए पूरा डायरेक्शन बताया गया है, पूरे जो भी दिशा निर्देश होते हैं वो बताया गया है। उसके बाद आपको नीचे में आकर के क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ जो ब्लू कलर दिख रहा है इस पर यस क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नया इंटरफेस खुलेगा और वहाँ पे आपको देखने को कुछ मिलेगा। ठीक है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। देखिए उसके बाद यहाँ पे आपको ये हिंदी टाइपिंग का जो है पूरा का पूरा मॉक लिंक जो है स्टार्ट हो गया है। और आप चाहें तो इसको नीचे वाला जो बॉक्स है इस पर आप क्लिक करके इसको टाइप कर सकते हैं। ठीक है, और टाइपिंग करते वक्त
कब आपका ध्यान सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन पर होना चाहिए। इधर उधर कभी भी नहीं सोचे, कुछ भी माइंड में आपको नेगेटिव नहीं सोचना है कि कैसा जाएगा टाइपिंग, क्या होगा नहीं होगा, क्योंकि ये सारे चीज़ जो है आपको परेशान करेगी एग्ज़ाम हॉल में, ठीक है। तो इन सभी से दूर आपको सिर्फ और सिर्फ अपने स्क्रीन पर फोकस रखना है और अच्छे तरीके से जो है एक्यूरेसी के साथ टाइप करना है, ठीक है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं टाइप करके दोस्तों, ठीक है, किस तरह से जो है आपको येलो और ग्रीन दिखाता है, ठीक है। देखिए ये जब गलत लिखिएगा तो आपको ये रेड दिखेगा, उसके बाद आपको सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और ऊपर देखते जाइए जो भी ग्रीन हो रहे हैं इसका मतलब आपको इस साफ है कि आपका जो है टाइपिंग सही हो रहा है और उसमें कोई गलतियाँ नहीं हो रही है। जैसे ही गलत करिएगा देखिए इस तरह से लाल आपको दिखाई दे देगा, जैसे मैंने अभी टाइप किया, ठीक है। तो इससे आप उसको सुधार सकते हैं, बैक स्पेस का ऑप्शन रहता है, ठीक है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। चलिए आगे की वीडियो देखते रहिए और वीडियो पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।